राम राम भाई सभी को। जय श्री राम चाचा। जय श्री राम। भाई आगे भी ले चाचा, इस गाड़ी में भाई पिकअप की दिक्कत थी। ये टेंगू लग रहा अपना, ये हमारी भाई टाइप वगैरह लग रही है। इसमें एक्चुअली में क्या था भाई, विस्कस फैन ख़राब था। विस्कस फैन ख़राब होने की वजह से गाड़ी पिकअप नहीं ले दिया, और भाई गाड़ी हिट भी नहीं हो रही थी। लास्ट टेम्परेचर देखा था मैं इसका 84 से ऊपर जा नहीं रही थी। पत्ता वत्ता सब कुछ दे दिया भाई। रजिस्ट्रेशन चेक करा, विस्कस फैन का बिल्कुल कम था। और इसमें नया फैन लगाया भाई चाचा की गाड़ी। पहले टेम्परेचर नहीं जा रहा था, अब देखिए टेम्परेचर कितना जाता पहुँच गया ना। अब चाचा का टेम्परेचर भी जो है पूछ गया भाई। चाचा शायद खुश है, खुश है चाचा में, चाचा खुश है भाई हमें। अब भाई इसकी ट्रायल लेकर आओ थे, मोटर तक घुमा कर ले आओगे ना भाई। फिर कंपनी में वापस मोटर डालना लग रहा है। इसमें मैंने भाई विस्कस फैन बदला इस गाड़ी का। विस्कस फैन में प्रॉब्लम थी, कनेक्टिविटी बाकी सारी चीज़ इसकी तकरीबन सब ओके थी, सारी चीज़ ओके थी। विस्कस फैन बदल दिया भाई इसका। विस्कस फैन बदलते गाड़ी होगी ओके। गाड़ी वारंटी में भाई। अब ये गाड़ी और अब देखते हैं भाई, इसका पिकअप भी बढ़िया है। ये गाड़ी एक गाड़ी और जाने लग रही है भाई। ये अभी ठीक होगा ये। छोटे 31 में लेकर जाना लग रहा। गाड़ी लेकर जाने लग रहा है। मोटर तक ट्राई लेकर आऊँगे इसकी। अब ये मोटर चलाने वाला है, ये दिखाते हैं आपको इसका। ट्राई पे लेकर जाते वैसे ये देख लो इसका विस्कस फैन की स्पीड भाई कितनी है, 200 कुछ है। इंजन की स्पीड 1200 RPM चल रही है। कूलेंट टेम्परेचर 85 हो गया भाई। और जो एक्सीलेटर पोजीशन है इसकी वो 21 है। ये भाई इसका डिग्री है। राकेश का फोन आ गया है भाई। मामला डिस्कनेक्ट है। फोन चलता रहे भाई, जाऊँगे नहीं, बसता रहेगा। तेरे पास करेगा फिर आ गया। अभी पहुँचने वाले हैं भाई। अभी पहुँच जाएंगे मोटर पहुँचने वाले हैं भाई। मोटर के पुल से नीचे यू टर्न मारेंगे। यहाँ से यू टर्न मारेंगे भाई। गाड़ी फिलहाल हमारी ओके है। ड्राइवर भी भाई खुद से कटी वर्दी पहन रहा भाई, पूरी वर्दी भी चाहिए भाई ड्राइवर है। और टेम्पल ड्रेस में मिला भाई। ये पूरी कंपनी में एक ही और ड्राइवर है, तो भाई जो ड्रेस में रहा है जो, और एक आधा और भी है जो ड्रेस में रहा है, बाकी कोई ड्रेस में नहीं रहता भाई। ड्रेस वो भी होनी चाहिए भाई ड्राइवर की, दे रखी तो पहन लो, बहुत सारे नहीं पहनते। अब भाई मोटर पहुंच गए है। अब गाड़ी दबा रही है भाई यू टर्न कंपनी की ओर। लो भाई मोटर आ गई है, आगे तक घुमा देंगे। बाकी हमारी सारी चीज़ दिखाऊँ आप तो सारी ओके है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये देखो भाई बिल्कुल ठीक है सारी की सारी चीज़। वो डोंगल लग रहा है हमारा, ये डोंगल है भाई, इसके साथ कनेक्ट हो रहा है। ये डोंगल है ये। और ये हमारे जो है पैरामीटर चल रहे हैं गाड़ी के। अब हमने मोटर से जो है गाड़ी को मार लिया है यू टर्न।
गाड़ी फिलहाल ओके है भाई, टेम्परेचर भी ठीक ठाक जा रहा है। पहले 84 से ऊपर नहीं जाओ था। मोड़ चाचा मोड़ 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 दी बच्चा चला है जो भाई मोटर होता है उल्टी घुमा दिया है। आज के भाई ब्लॉक में, हमारे ब्लॉक में बाइक चलाइए सभी भाइयों को भाई जय श्री राम। और चैनल ना भाई फॉलो कर लिया करो, लाइक कर लिया करो, सब्सक्राइब भी कर लिया करो। जय श्री राम भाई। अभी भाई देख लो वापिस चल पड़े भाई कंपनी की ओर, गाड़ी लग रहे हैं करता मैं दुकान आ रहा है। अरे नहीं यार और अरे दुकान आ रही है।